हेलो व्यूअर्स, देखो ये टोयोटा हाइस के लिए इसके इंजन हम लोग रिपेयर कर रहा है। तो देखो अभी टाइमिंग लगाया, हेड लगाया। ये देखो टाइमिंग का पूरा मार्क के टॉप पोजीशन में है। एक क्रैंक का लुक है, ओके। ये देखो पूरा चीज़ है, ठीक है। हम लोग ये बना रहा है इंशाल्लाह। देखो आप कोई भी इंजन हम लोग बनाता है, रिपेयर करता है, मुश्किल नहीं। आप लोग इधर आ जाओ, इधर पूरा इंजन जर्मन का ज़्यादा होता है, टोयोटा वगैरह कम ही बनाता है, फिर भी मुश्किल नहीं है। ओके, इंशाल्लाह करिए तो।